हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल सरकारी जॉब ज्ञान पे। आज की इस वीडियो में बात करेंगे एसएससी सीएचएसएल 2017 के बारे में, जो आपकी स्किल टेस्ट डेट है और टाइपिंग टेस्ट डेट है कब तक होने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिए ताकि जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए यहाँ पे लेके आए वो आपको पूरी मिल सके। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमसे हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको एसएससी सीजीएल के साथ साथ अन्य गवर्नमेंट एग्जाम की लेटेस्ट अपडेट मिल सके। तो दोस्तों जैसे कि आप सबको पता है, काफ़ी दिनों से कई छात्रों का मैसेज आ रहा था हमें कि सर जो स्किल टेस्ट है और टाइपिंग टेस्ट डेट है कब होने वाला है। तो जैसे कि दोस्तों आप सबको पता है, यहाँ पे जो सीजीएल का सीपीटी और डीएसटी है वो ख़त्म होने के चरण पे है। तो जैसे ही यहाँ पे सीपीटी और डीएसटी ख़त्म हो जाएगा, आपका लगभग अब जल्दी आपका एक हफ्ते में नोटिफिकेशन आने की संभावना है। जल्दी नोटिफिकेशन आने के बाद आपका यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट होने लग जाएगा। और जैसे ही आप सबको पता है, यहाँ पे एमटीएस का एग्ज़ाम भी होने वाला है। तो एमटीएस के एग्ज़ाम की वजह से आपका जो है यहाँ पे स्किल टेस्ट पे कोई खासा अंतर नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपको सबको पता है यहाँ पे जब आपका स्किल टेस्ट चल रहा था तब आपका सीएचएसएल का भी यहाँ पे एग्ज़ाम हो रहा था 2018 का, और सीजीएल 2017 का सीपीटी और डीएसटी भी यहाँ पे चल रहा था। तो दोस्तों आप बिल्कुल भी यहाँ पे इस बात या कोई भी आपको बता रहा है कि जो आपका टाइपिंग टेस्ट है वो थोड़ा डिले होने वाला है, लेट होने वाला है, तो बिल्कुल बात ना सुने दोस्तों। आप यहाँ पे अपनी प्रैक्टिस अच्छी तरह से करते रहिए ताकि दोस्तों आपको वहाँ पे जाकर कोई दिक्कत ना हो टाइपिंग टेस्ट को लेकर। और दोनों अच्छी तरह से कीबोर्ड पे प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि दोस्तों आपका यहीं पे डिपेंड करता है, चाहे आप पे कितने मार्क्स हो, अगर आप टाइपिंग टेस्ट में फेल हो जाते हैं तो आप कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको बहुत बड़ा झटका लगने वाला है। तो दोस्तों टाइपिंग टेस्ट की तैयारी आप अच्छे से करते रहिए ताकि आपको यहाँ कोई दिक्कत ना हो। और दोस्तों अगर आपको लगता है कि हम बार बार यहाँ पे झूठी वीडियो बनाते हैं या जो पैसे कमाने के लिए ऐसे कर रहे हैं, तो अगर आपको लगता है तो हम इस वीडियो के ऊपर मोनेटाइजेशन को बंद कर देंगे, क्योंकि सिर्फ दोस्तों ये चैनल आपके लिए बनाया गया है, आपको जानकारी प्रोवाइड कराने के लिए। तो इस वीडियो के ऊपर हम मोनेटाइजेशन बंद कर देंगे ताकि आपको ऐसा ना लगे। और दोस्तों आप अपनी प्रैक्टिस को अच्छी तरह से करते रहिए ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। आपकी टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट के एडमिट कार्ड है वो जल्दी रिलीज़ हो जाएगी। लगभग एक हफ्ते के अंदर अंदर आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड। तो दोस्तों आपसे यही रिक्वेस्ट है, अच्छे से अपनी तैयारी करते रहिए यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट को लेके। तो दोस्तों जैसी कोई नई बड़ी अपडेट आएगी टाइपिंग टेस्ट को लेके या सीएचएसएल 2017 से रिलेटेड, हम आपको यहाँ पे तुरंत वीडियो बनाकर प्रोवाइड करवा देंगे। तो दोस्तों फिलहाल तो अभी कोई भी एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिफिकेशन नहीं आया है एसएससी स्किल टेस्ट को लेके या टाइपिंग टेस्ट डेट को लेके। लेकिन दोस्तों यहाँ लगभग लग रहा है कि जल्दी ही आपके लिए एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा एसएससी की तरफ से। वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि जो आपका टाइपिंग टेस्ट है वो कब से स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारे चैनल लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।